हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक सेट है आईफोन 11 प्रो। इस सेट में फ्रेंड्स ऑडियो की प्रॉब्लम है। लाउड स्पीकर में इसमें आवाज़ नहीं आती, लाउड स्पीकर में भी इसमें आवाज़ नहीं आती है। जब हम इस पर कोई भी कॉल मिलाते हैं तो उसमें जो आवाज़ है वो एक अजीब सी आवाज़ आती है, सर सर की ऐसी आवाज़ आती है। कभी कभी इसमें ये आवाज़ क्लियर भी आने लगती है। तो फ्रेंड्स आज हम इस सेट को रिपेयर करने वाले हैं, तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहें। तो फ्रेंड्स सबसे पहले इस मदरबोर्ड को हम सेपरेट करेंगे और उसके बाद चेक करते हैं कि इसकी लेयर की क्या पोजीशन है। सेपरेट करने के लिए सबसे पहले इसको हम प्रीहीटर में फिक्स कर लेते हैं। हमने मदरबोर्ड को सेपरेट कर लिया है। इसके बाद इस हिस्से में से आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे जो प्रिंट है वो इसके लेयर के जो प्रिंट फट चुके हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ से ये जो लाइन है इसके लगभग सारे प्रिंट फटे हुए हैं। ये अपर बोर्ड में से सारे प्रिंट जो फटे हैं वो आप देख सकते हैं कि ये लोअर बोर्ड की लेयर पे सब चिपके हुए हैं। तो फ्रेंड्स आज हम इसको रिपेयर करेंगे। ये जो प्रिंट इस लेयर में से फटे हैं सारे प्रिंट को तैयार किया जाएगा पहले, उसके बाद इसको चेक करते हैं आगे। तो वीडियो पे बने रहें। ये जितने भी प्रिंट यहाँ से फटे हुए थे सारे प्रिंट हमने तैयार कर लिए हैं। देख सकते हैं आप, काफ़ी सारे प्रिंट यहाँ से फटे हुए थे। अब दोनों बोर्ड को हम फिक्स कर देंगे और उसके बाद हमारी प्रॉब्लम को चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स हमने मदरबोर्ड को फिक्स कर लिया है। अब इसको चालू करके चेक कर लेते हैं इसकी प्रॉब्लम्स। तो जब तक फ़ोन पावर ऑन होता है तो फ्रेंड्स आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक शेयर करें। आपके फ़ोन में भी किसी तरह की कोई समस्या है तो हमसे ज़रूर संपर्क करें। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको इसकी प्रॉब्लम्स के बारे में बता देता हूँ। इसमें जो प्रॉब्लम्स थी, ऑडियो की इसमें प्रॉब्लम आ रही थी। जैसे हम सेटिंग ओपन करके साउंड में जाते हैं और वॉल्यूम, ये फ़ोन यहाँ पे हैंग हो जाता था। तो इसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। थैंक्स फ्रेंड।